कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैरियत से रहेंगे और हमारा वीडियो ज़रूर देखते रहेंगे। दोस्तों, मैं आज एक बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन लेके आ गया हूं। जब आप इसे यूज़ करेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा दोस्तों। ये बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन है। दोस्तों, एप्लीकेशन दिखाने से पहले और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के घंटे को भी प्रेस कर दीजिए। जब भी मैं कोई वीडियो अपलोडिंग कर रहा हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, सबसे पहले आप वो वीडियो देख पाएँ। दोस्तों, सबसे पहले मैं उसको दिखा देता हूँ। बहुत ही मज़ा आता है यूज़ करने में। फिर आपको बताऊँगा आप कैसे डाउनलोडिंग करेंगे और उसका सेटिंग के बारे में दोस्तों आपको मैं सब बताऊँगा, स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। दोस्तों, आपको पूरा वीडियो देखना है। जब आप ये वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको पूरा सेटिंग समझ में आएगा और इस एप्लीकेशन का आप फ़ायदा ज़रूर ले सकेंगे। तो सबसे पहले मैं भी दिखा देता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं एक नया कीबोर्ड बहुत ही अच्छा आ गया है दोस्तों। आप इसका साउंड भी देख सकते हैं दोस्तों। और मैंने इसे कैसे किया और कैसे डाउनलोडिंग करा आपको सब मैं बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। आप पूरे वीडियो को देखना है। तो इसका साउंड भी बहुत ही अच्छी साउंड है और इसका कलर भी दोस्तों बहुत ही अच्छी है दोस्तों आप चाहें तो इसका कलर और भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, जब इसी तरह की आप वीडियो सब देखना चाहते हैं तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और मैंने कैसे किया तो अभी मैं बैक चल के आपको दिखा देता हूँ। आपने सबसे पहले क्या कर लेना, अपना मोबाइल का प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। आपको ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोडिंग कर लेना। आपको सर्च बार में दोस्तों अपना ये लिखना है। अपना क्या करना, ये वाला एप्लीकेशन यहाँ से डाउनलोडिंग कर लेना है। मैं पहले से डाउनलोडिंग करके रखा हूँ और इसका लिंक मैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दूँगा। आप वहाँ से भी इसे डाउनलोडिंग कर सकते हैं। और इसे कैसे सेटिंग करते हैं तो अब मैं आपको बैक चल के दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं जहाँ पर मैं आया वहाँ पे ये वाला कलर आ गया है दोस्तों। ये बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों। आप चलाएंगे तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा दोस्तों। अब व्हाट्सएप में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम आपकी मर्ज़ी चाहे तो आप जहाँ मैसेज करेंगे तो आपके पास ऐसा कलर आएगा और साउंड भी सेम आएगा। तो इसका मैंने कैसे सेटिंग करा अभी मैं बैक चल के आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास यहाँ पे है। आप जब डाउनलोडिंग कर लेंगे तो आपके पास ऐसा एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहला वाला मैंने ये सेटिंग करा हूँ। तो आपकी मर्ज़ी चाहे तो आप तो दूसरा भी कर सकते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं बहुत सारा इधर दिया है। तो मुझे वो वाला पसंद आया, मैंने वो करा। तो आपको जो पसंद आए तो आप वो कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, अपने एक नंबर में आना है आपको। इस एप्लीकेशन को सबसे पहले आपने इनेबल कर देना है। फिर आपको क्या करना है, थर्ड वाले ऑप्शन में आना है आपको। आप पूरा गौर से देख लीजिए, मैंने सबको इनेबल करके रखा हूँ। आप भी सेम सबको इनेबल कर देंगे तो वो आपका ऑप्शन आपके पास कलर कीबोर्ड आ जाएगा दोस्तों देख सकते हैं जैसे मैंने 1 2 3 4 5 को इनेबल करके रखा हूँ। आप भी इनेबल कर देंगे तो आपके पास सेम कीबोर्ड जैसे मेरे पास है आपके पास आ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों, जब वीडियो आपको छोटी सी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना और अपना दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।